गल है रंगीन टेलीविजन लाई लो मैनू चलायो मैं टीवियां ए मेरा एंटीना हाँ भाई लाई लो ले लिए मैनू अंदर रखो ये पास लेके हेलो ले लिए एंटीना ही दुआ लिए ओनू छोड़ो बुजुर्ग जय जय नहीं साढ़े सरकार है नंबर अच्छा ओ तेरी मां को क्या बतावना लिया माता के बाबे दे मुंह बराबर है मैं प्यार आयो कंबर वाडा झमक्का ला गया मामे ते प्यार ये चलाना पिया होया तो सोच तेरी चल आयो ड्रामे देखो फिल्मा देखो क्या आई दिन नहीं प्रोग्राम लगा ਤੁਹਾਡੇ ਵੇੜੇ ਫਜ਼ਲ रहमान आया ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੀਨ ਦੀ ਸਮਝ ਆਈ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਤੂੰ ਕਲਮਾ ਪੁੱਛਦਿਆਂ ਨਾ ਬੇਲੀਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦਸੇਂਦੀ ਹੈ वगती पे जल्दी हाँ भाई आप पता ही करो बड़े आके रंग प्रोग्राम ड्रामे देखो फिल्म मुल्की हालात आज जुमेरात है आदन धी रानी भी कहंदा पिए धी रानी ओ लोग गई 10 बजे जागते रहे आ राती 1 बजे यमला जाटा बनाई ए तेरी के लगती है जेड़ी पिछली रात ले आजी भाई 8 बजे थोड़ी मैं तेरे नाल आ बोले राग रंग प्रोग्राम लगो राग मराते बलिया दा खलाई पूरे नसीब मेरे उस तू पीछे नसीबों तो आती रही है तू सौ के रात गुजार लई गाना बजाना तो हो आज तो ड्रामे खत्म हो गए कार्टून भी खेंदे पे कार्टून नहीं भी खेंदे पायो थोड़ा जी एंटीना बह गया ता ਤੁਹਾਡੇ घर अंग्रेज में झुलाई बजे बच्चों तो लगने साफ सुथरे प्रोग्राम खबरें सुनो मुल्की हालात खबरें सुनते पे लेकिन पिछला मैनू लियो लोटे 28,000 रुपये भरे जांदा ध्यान होता है ना थोड़े गल की नहीं कटिया ना अगले अक्सर ना लगो आ जांदी असलियत ते कहन नहीं बस साइंस दी तरक्की हुई 20-25 साइंसदान लगे रहे तो इको तैयार होयो ये तो मेरी याद माधर बन गई ये तो तोड़ी कंपनी नु शार्फ है जिथे तैयार होंदी उथे वरती नहीं सकदियां एंटीना नो बड़े तू चुप कर बहुत ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦਾ ਐਂਟੀਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਐਂਟੀਨਾ ਮੇਰੇ ਚਾਚਾਰ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਆ ਇਹ ਸਾਰਾ ਟੱਬਰ ਫੁਲਕਾ ਚਾਹ ਕੇ ਅੱਗੂ ਆਇਆ ਬੈਠੇ ਜੀ ਆ ਸਕਰੀਨ ਡੱਤੀ ਲਾਲ ਹੋ ਗਈ ਤੇ 85 ਦਾ ਆਈ अकल तू काम ले स्क्रीन दे गिरा हर गड़न लग जाना बिचू का छना निकली अगला